નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલમાં સ્વાગત છે મિત્રો આજના અંદર આપણે ધોરણ વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ પાંચમો કે જે સત્ર બે ની અંદર આવે છે જેનું નામ છે જય વિજ્ઞાન કી આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

वीडियो पर क्लिक कर सो तो वीडियो जो अमर से, ने पीडीएफ ऊपर क्लिक कर सो तो तब तो तो पीडीएफ जो मैसे तो आशा राखो छो अमरी एप्लिकेशन आप सब निगम से जरूर थी डाउनलॉड करजो मित्रों तो चलो मित्रों अबे शुरू करिए पाठ पांचमो जय विज्ञान की सौ प्रथम अभ्यास प्रश्न जुए विद्यार्थी मित्रों जो पहले प्श्न है टेप रेकॉर्डर या सीडी के जरिए काव्य का श्रवण एवं समूह गान कीजिए तो बढ़िया सा टेप रिकॉर्डर या सीडी प्लेयर पर ध्यान से काव्य सुने और सभी छात्र उसका लयबद्ध ज्ञान करे दूसरा प्रश्न क्या होता बताइए पहला यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो, तो यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो संदेश देने के लिए हमें लैंडिंग फोन अथवा पीसीओ के फोनों पर आधार रखना पड़ता और हम जहां और जब चाहे तब बात करने की सुविधा नहीं होती दूसरा यदि हम समय और शक्ति का सही उपयोग नहीं करते तो यदि हम समय और शक्ति का सही उपयोग नहीं करते तो आज देश ने जो प्रगति की है वह नहीं होती तीसरा, यदि कंप्यूटर फैक्स और इंटरनेट आदि का आविष्कार नहीं हुआ होता तो, तो यदि कंप्यूटर फैक्स और इंटरनेट आदि साधनों का आविष्कार नहीं हुआ होता तो हम जितनी तेजी और सहज ढंग से प्रगति कर रहे हैं वह संभव नहीं होती प्रश्न दो दिए गए उदाहरण के अनुसार समान प्रास वाले शब्दों की रचना कीजिए जैसे कि नौकर, नौकरानी तो देवरानी सेठानी और जेठानी आर्थिक का धार्मिक सामाजिक और तार्किक नायिका का, का गायिका सेविका और लेखिका चुनाव का बढाव, चढाव, पढाव और तनाव विद्यार्थी तो मित्रों अभ्यास प्रश्नों पूरा थे स्वाध्याय प्रश्नोंखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न है कंप्यूटर और इंटरनेट से हमें क्या लाभ हुआ है तो कंप्यूटर से बड़ी से बड़ी गणना भी पलक झपकते हो जाती है बटन दबाते ही बैंक में आपका पूरा खाता सामने आ जाता है घर बैठे रेलवे और हवाई सफर के टिकट बुक करा कर सकते हैं घर बैठे मुद्रण कार्य किया जा सकता है सेना शिक्षा आदि तमाम क्षेत्रों में कंप्यूटर का उपयोग वरदान सिद्ध हुआ है इंटरनेट जानकारी का भंडार है इसमें किसी भी क्षेत्र से संबंधित पूरी और प्रामाणिक जानकारी मिल सकती है दूसरा प्रश्न समय और शक्ति की बचत कैसे होती है तो कंप्यूटर जैसे वैज्ञानिक उपकरणों के प्रयोग से समय और शक्ति की बचत होती है तीसरा किन उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है तो टेलीफोन मोबाइल फैक्स जैसे उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है चौथा हम धरती पर सुख सुविधाएं कैसे निर्माण करेंगे तो हम विज्ञान के नए नए उपकरणों का सही उपयोग कर धरती पर सुख सुविधा का निर्माण करेंगे पांचवा क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं तो हम पिछड़े पन को छोड़कर समय के साथ आगे बढ़े तो दुनिया में यश पा सकते हैं छठा तुम्हें विज्ञान का कौन सा आविष्कार सबसे अच्छा लगता है क्यों तो हमें टेलीविजन का आविष्कार सबसे अच्छा लगता है क्योंकि यह तरह तरह के से हमारा मनोरंजन करता है प्रश्न पांच निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट कीजिए जिसमें पहली पंक्ति का भावार्थ इस प्रकार होगा कंप्यूटर के कारण जीवन में बदलाव आ गया है इंटरनेट सबको सुख दे रहा है इसके उपयोग से सबको होठों पर ऐसी मुस्कोने मुस्काने हैं जैसे उन पर खुशियों की गंगा जमुना लहरा रही हो इस नई सदी के बच्चे पिछली सदी के बच्चों की अपेक्षा दुगने गर्व से बातें कर रहे हैं दूसरी पंक्ति का भावार्थ है हम समय के साथ चले तो ही दुनिया में यश पाएंगे हम अपने प्रयत्नों से इस धरती पर सुनहरी सुबह लाएंगे हमें मानवता के गीतों की फिर शुरुआत करनी होगी प्रश्न निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला उपकरण तो आजकल बिजली के उपकरण महंगे हो गए हैं दूसरा मोबाइल तो मेरी दीदी ने नया मोबाइल खरीदा है तीसरा कंप्यूटर तो मैं कंप्यूटर पर खेलता हूं चौथा क्रांति तो बिजली के आविष्कार से हमारे जीवन में क्रांति आ गई है पांचवा खुशियाली तो नई गाड़ी आने पर घर में खुशियाली छा गई प्रश्न चार सात चित्र देखकर वाक्य लिखिए चलिए वाक्य लिखते हैं पहला लड़का पढ़ रहा है दूसरा मोर नाच रहा है लड़की दौड़ रही है लड़का पानी पी रहा है लड़का स्नान कर रहा है लड़का कूड़ेदान में केले के छिलके डाल रहा है सातवा लड़का क्रिकेट खेल रहा है आठवा धोबी कपड़े धो रहा है नौवा लड़का बीमार लड़के को पहिए वाली कुर्सी पर बैठकर ले जा रहा है और दसवां बालक सो रहा है तो विद्यार्थी मित्रों આપણું પાઠ પાંચના સ્વાધ્યેયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો પૂરા થાય છે આગળના પાઠના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવવા મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડીએફથી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જેમાં આપને બિલકુલ ફ્રીમાં પીડીએફ જોવા મળશે તો આશા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરો ફરી મળીશું નવા પાઠ સાથે ત્યાં સુધી આવજો